मेरे भाई आए हैं काम करवाने के लिए, तो भाई से पूछते हैं। भाई प्राई भी लेके आए हैं, तो भाई ने मैंने शाम रिपेयर करके दिए हैं। तो मेरे भाई से पूछते हैं, मेरे भाई आप प्राई लेके आए हैं तो आपको कैसा लगेगा? कंफर्टेबल हो गया? तो मैंने आपके दिल में ला के रिपेयर करके दिए हैं। हाँ वैसे ही है। चले सर, बहुत मेहरबानी। तो आप मेरी वीडियो देख के आए थे? तो मेरे भाई आप दूसरे भाई को कहेंगे कि एक बार जो है ना मियाँ भाई से काम करवाएंगे। चले सर, बहुत मेहरबानी। मेरे भाई, ये भाई का आप होल्डर देख सकते हैं, तो बहुत प्यारा और साफ सुथरा भाई ने रखा हुआ है। तो मेरे भाई, किसी भाई ने मेरे पास आना हो तो यार, ये मेरा मोबाइल नंबर लिखे हुए है, मेरी बायो में जाए, लोकेशन मिलेगी। तो मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में।